जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं दोस्तों, ये जो डिवाइस है दोस्तों, इसका उपयोग हम जनरली कहाँ करते हैं दोस्तों? तो क्यों ज़रूरी है दोस्तों? उस डिवाइस का क्या नाम है दोस्तों? टोटली हम वीडियो में समझने वाले हैं दोस्तों। जो भी दोस्त हमारे इलेक्ट्रिकल या इंस्ट्रूमेंट फील्ड में वर्क करते हैं दोस्तों या बैकग्राउंड रखते हैं दोस्तों, उनके लिए वीडियो बहुत ही खास होने वाला है दोस्तों। वीडियो से संबंधित कोई डाउट रह जाए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों। वीडियो थोड़ा-सा भी अगर पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले हम समझेंगे दोस्तों कि जो डिवाइस है दोस्तों, इसको हम फेराइट कोर या फेराइट बिट बोलते हैं दोस्तों। इसका जो काम क्या रहता है दोस्तों, मेन तो आपने देखा होगा दोस्तों, जितनी भी हमारी केबल रहती है दोस्तों, चाहे सिग्नल केबल हो, कम्युनिकेशन केबल हो दोस्तों, यहाँ पर आपने देखा होगा दोस्तों कि लास्ट में ये लगा रहता है दोस्तों। इस डिवाइस का जो मेन काम रहता है दोस्तों, जो इलेक्ट्रिकल जो नॉइज़ रहता है दोस्तों, उसको ये रिमूव करता है दोस्तों, यानी कि हटाता है। आसान से भाषा में बताऊँ दोस्तों, तो जितने भी हमारे केबल रहते हैं, चाहे सिग्नल केबल हो, चाहे आपका कम्युनिकेशन केबल हो दोस्तों, इस केबल में जो इलेक्ट्रिकल के हाई फ्रीक्वेंसी जो नॉइज़ आता है दोस्तों, उसको क्या करता है, जो एब्ज़ॉर्ब वो करता है दोस्तों। कौन करता है दोस्तों? फेराइट बिट या फेराइट कोर, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं दोस्तों, ये एब्ज़ॉर्ब करता है दोस्तों और सिग्नल को क्लीन करता है दोस्तों। अब बता दो दोस्तों कि इस जो फेराइट बिट हो या फेराइट आपका जो कोर है दोस्तों, इसको किस केबलों में लगाया जाता है दोस्तों? तो आपको पता होगा दोस्तों, जितने भी हमारे पीएलसी या डीसीएस में जो केबल कम्युनिकेशन के लिए यूज़ करते हैं दोस्तों, उस केबल में आपने देखा होगा दोस्तों, इसका अक्सर यूज़ किया जाता है। फिर आप वहीं देखोगे दोस्तों, जो इंस्ट्रूमेंटेशन केबल रहते हैं दोस्तों, उसमें भी आपको लगा हुआ मिलेगा दोस्तों। सिग्नल केबल रहेगा, वहाँ पर भी आपने देखा होगा दोस्तों, मिलेगा दोस्तों। कम्युनिकेशन केबल, ईथरनेट केबल और आपको पावर केबल में कहीं-कहीं देखने को मिलेगा, जहाँ पर हाई सेंसिटिव जो इक्विपमेंट लगे रहते हैं दोस्तों, वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। अब बता दो दोस्तों कि क्यों ज़रूरी है दोस्तों? ये क्या करता है दोस्तों, कम्युनिकेशन जो एरर रहता है दोस्तों, उसको कम करता है दोस्तों। जो सिग्नल का डिस्टर्बेंस रहता है दोस्तों, उसको ये कम करता है दोस्तों। तो आई होप कि आप समझ पाए होंगे दोस्तों कि जो हम बोलते हैं दोस्तों फेराइट बिट या फेराइट कोर, ये डिवाइस कितना इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप समझ पाए होंगे दोस्तों। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। वीडियो थोड़ा-सा भी अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। थैंक यू दोस्तों।